अब ग्रिल ग्रिल की लॉक हटा, एक तेरा उल्टे हाथ पे लॉक है। वहाँ पे बता ये लॉक कर दो, ये छोड़ ना, ये लेना नहीं है तो ये पूरा खुला बस ये रखते थे ना। साइड से बोलो, बीच से बोलो, बताओ यही कौन सारे साइड से तो नहीं हुआ इसमें, चलाया हुआ था पानी। नहीं अभी नहीं चला रहा था। ये भी पेज खोल लिए दोनों, ये बहुत कम चलता है। अभी इधर का पूरे इसमें जंग लग गया है। मतलब पानी चले गए इसलिए नहीं लगे, दूसरा लगाएंगे क्या? मम्मी क्या कर रही है? प्लास्टिक का है ये। डर है कि वो कहीं क्रैक भी ना हो जाए। देखा काश है ना, खुल गया। फास्ट है। हाँ इसका वासन तो बहुत खतरनाक है। इसका ब्लेड भी बहुत हल्का है। मोटर जाम लग रहा है ना, तो जब ही तो आवाज कर रहा था इतना। ऑरेंज का टाइम हो गया। तो चाबी लिया यार छोटी। हाँ 9 10 चाबी से ही होगा। 7 8 9 10 या तो क्या किया जाए। 8 नंबर की चाबी लेंगे जाके इसमें। छोड़ दिया ताकि फिर दोबारा मेहनत ना करना पड़े। ये बूस्ट जाम हो जाता है ना, तभी घर घर आता है।
वहाँ भी बना के पीसी ऑफ हो जाता है। ये जो आवाज़ है ये यही डिस्टर्ब तो करता है। एक बार फुल स्पीड कीजिए तो फुल है। लो बन रहा है वीडियो। अभी नहीं